कद्दू को कोफ्ता बनाने का तरीका। पहले कद्दू को कद्दूकस करेंगे। उसके बाद उसमें बेसन, नमक, हल्दी आदि मिर्चाई डालकर पकौड़ी की तरह उसको हम छानेंगे। उसके बाद कढ़ाई में तेल देके प्याज लहसुन का पेस्ट भूनेंगे। भूनने के बाद जीरा मरीच का पेस्ट, आदि मिर्चाई, धनिया पाउडर डालकर मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद उसमें कोफ्ता डाल के पानी डाल के आपकी स्वादिष्ट सब्जी तैयार।